Hello everyone, a very good afternoon to you all, a very happy Sunday, indeed a fun day, right? I know that you all are having a great time, you all are enjoying your weekend, you all are having a very good time. Say everybody has good time on Sunday, everybody goes for some outings, goes for some extra work, right? But again, education is one such long process which have to be followed every other day, be it Sunday or Saturday or weekend or holiday, right? So keeping that thing in the mind, let us again discuss few of the concepts today as well, right? I have taken up few questions for you which have often been asked, which have been very heated questions. And it's a very high probability that it will be asked in the upcoming law exams as well, right? The first question for today is that a contract of life insurance is. Life insurance ka contract, kis tarah ka contract hai? Wagering contract hai? Contingent contract hai? Contract of indemnity hai? या फिर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी है? जिसको थोड़ा सा भी बेसिक नॉलेज होगा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, उसको पता होगा कि जो इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट है वो कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट होता है. क्यों कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट होता है मैं आपको बता देता हूं. कंटिंजेंसी का मतलब क्या होता है? दैट इट डिपेंड्स अपॉन द हैपनिंग ऑफ एन इवेंट. जैसे कि अगर मैं बोलता हूं कि तुम फर्स्ट आओगे तो मैं तुम्हें डेरी मिल्क दूंगा, तो मेरा डेरी मिल्क देना इज डिपेंडेंट अपॉन द हैपनिंग ऑफ एन इवेंट, इज डिपेंडेंट अपॉन द हैपनिंग ऑफ एन इवेंट कि तुम फर्स्ट आओगे तो मैं तुम्हें डेरी मिल्क दूंगा. तो इसमें भी इंश्योरेंस में भी तो वही है. अगर गाड़ी में धक्का लगेगा, गाड़ी का एक्सीडेंट होगा, तब मुझे कॉम्पनसेशन मिलेगा. मतलब कि ऐसे मुझे कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगा, ऐसे मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन अगर गाड़ी को धक्का लग जाएगा तो मुझे कॉम्पनसेशन मिलेगा. सेम चीज है. अगर फर्स्ट आओगे तब डेरी मिल्क देना होगा, तब डेरी मिल्क तुम्हें मिलेगा, लेकिन अगर तुम फर्स्ट नहीं आए तो डेरी मिल्क नहीं मिलेगा. दैट इज इट डिपेंड्स अपॉन द हैपनिंग ऑफ एन इवेंट. तो जो इंश्योरेंस का कॉन्ट्रैक्ट है उसको कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं. द सेकेंड क्वेश्चन फॉर यू टूडे इज दैट द फर्स्ट केस ऑन द डॉक्ट्रिन ऑफ फ्रस्ट्रेशन as decided by the Supreme Court of India is. It's a very, very leading case, right? Firstly, let me tell you the names, the four, and then you tell me the answer, and then I'll come back to the right answer. The first option is Basanti Bastralay versus River Steam Navigation Company Limited. The second one is Raja Dhrup Dev Chand versus Raja Harmohinder Singh. The third option is Susila Devi versus Hari Singh. And the fourth option is Satbrat Ghosh versus Magni Ram, right? Satbrat Ghosh versus Magni Ram is the right option. I still remember that when I was studying at Chanakya National Law University, Divedi sir, Dr. Krishnakant Divedi sir, a great teacher, a great professor, always used to give us synopsis and the leading case laws. And Satbrat Ghosh versus Magni Ram, I still remember that he had written this case on the board, right? Iska option D hai, Satbrat Ghosh versus Magni Ram. To aap jaise abhi maine aapko bataya na ki Divedi sir ne padhaya tha, bahut acha contract padhaya, to ye cheez mere dimag mein baitha hua hai. To usi tarike se jab aapko abhi main padha raha hu ya fir aapko kisi ne college mein padhaya hoga, कोचिंग में पढ़ाया होगा, तो आपके दिमाग में ये इम्प्रिंट रहना चाहिए कि मैंने कहां पहली बार इस केस को सुना था, कहां पहली बार इस केस को देखा था. क्वेश्चन फिर गलत हो ही नहीं सकता है. सतव्रत घोष वर्सेस मग्नी राम, व्हेन आई एम टेकिंग द नेम ऑफ द ग्रेट द्विवेदी सर, ही इज अ पाइनियर फॉर मी, ही इज अ लिविंग लीजेंड ऑफ लॉ फॉर मी, एंड आई ओ सो मच ऑफ माई सक्सेस, ऑल माई सक्सेस टू हिम. Right. Next question is from Hindu law,
that is Hindu Marriage Act 1955, the question is that which one of the following is not a ground for divorce? And the four options are desertion, mental cruelty, adultery, and the irretrievable breakdown of marriage. Irretrievable breakdown of marriage. चार ऑप्शन है, आप सब लोग जानते हैं कि ए बी सी, डेजर्सन एक ग्राउंड है, अगर डेजर्ट कर दे रहा है हस्बैंड तो सामने वाला इंसान क्या करेगा, उसको तो मतलब फिर डिवोर्स लेना ही होगा. मेंटल क्रुएल्टी, मेंटली अगर आप परेशान कर रहे हैं, बाथरूम में नहाने गया बाहर से लैच लगा दिए, अब पांच पांच घंटे वो बंद है, एक दिन बर्दाश्त कर लेगा, दो दिन बर्दाश्त कर लेगा, लास्ट में वो पागल हो जाएगा. वो खाना खाने के लिए आ रहा, आप उसको मार नहीं रहे, वो खाना खाने के लिए किचन में गया कि मैं कुछ लेकर के आता हूं, या लड़की गई और सामने वाले स्पाउस ने उस खाने को डस्टबिन में डाल दिया. मेंटल क्रुएल्टी है. सुबह सुबह चार बजे जोर से गाना बजा दिए लाउड स्पीकर पे, जो लड़का है वो काम करके कंपनी से आया है रात के 10-11 बजे, खा करके खाते पीते उसको 1 बज गए और 4 बजे आप लाउड स्पीकर पे फुल वॉल्यूम में गाने बजा दिए, मेंटल क्रुएल्टी है. तीसरा ऑप्शन है अडल्ट्री. अडल्ट्री इवन दो सेक्शन 497 आईपीसी 1860 हैव बीन मेड अनकॉन्स्टिट्यूशनल, दैट्स नो मोर एन ऑफेंस नाउ, वो अब ऑफेंस नहीं रहा क्रिमिनल लॉ में, बट अडल्ट्री इज स्टिल अ वेरी वैलिड ग्राउंड फॉर द डिजोल्यूशन ऑफ मैरिज फॉर डिवोर्स. अडल्ट्री आप सब लोग जानते हैं कि जहां पर एक लड़का जिसको ये बिलीफ है, जो ये जानता है कि सामने वाली लड़की शादीशुदा है, द गर्ल इज लॉफुली वेडेड, लीगली वेडेड, और तब भी जाकर के वो उससे संबंध बनाता है. लड़का शादीशुदा है या शादीशुदा नहीं है ये इमेटेरियल है, लेकिन लड़के को ये पता है कि लड़की शादीशुदा है. लड़की शादीशुदा होना जरूरी है अडल्ट्री में, लड़की शादीशुदा है. इफ द बॉय नोज और हैज रीजंस टू बिलीव दैट सी इज लॉफुली वेडेड टू समबडी, एंड देन ही एंटर्स इनटू सेक्सुअल इंटरकोर्स, और तब अगर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स में एंटर करता है उस औरत के साथ, देन ये अडल्ट्री होगा. तो एक शादीशुदा मर्द, इस क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक शादीशुदा मर्द अगर अडल्ट्री करता है, अगर अडल्ट्री के लिए जाता है और उसकी वाइफ को यह पता चलता है, तो उसके पास ये डिवोर्स का ग्राउंड है. चौथा है इरिट्रिवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज. ये किसी भी तरह के डिवोर्स का ग्राउंड नहीं है, ये फिर आपका कॉम्पेटिबिलिटी इशू, राइट? इरिट्रिवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज. ये तीनों जो डेजर्सन है, मेंटल क्रुएल्टी है, अडल्ट्री है, ये ग्राउंड ऑफ डिवोर्स है, लेकिन चौथा ग्राउंड ऑफ डिवोर्स नहीं है, राइट? द नेक्स्ट क्वेश्चन, द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे इज दस्ताने वर्सेस दस्ताने इज द लीडिंग डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑन द पॉइंट ऑफ. बड़ा ही लीडिंग केस है फैमिली लॉ का. अगर आप हिंदू मैरिज एक्ट 1955 पढ़िएगा तो उसमें यह केस आपको मिलेगा ही मिलेगा डिवोर्स वाले में, दस्ताने वर्सेस दस्ताने. आप मेंस का कोई भी आंसर दस्ताने वर्सेस दस्ताने का अगर इस पॉइंट पे, क्रुएल्टी पे क्वेश्चन आता है, डिवोर्स पे आता है, तो बिना इसके लिखे कंप्लीट नहीं हो सकता, और प्रीलिम्स में तो इसे क्वेश्चन है ही है, मैं डिस्कस कर ही रहा हूं, राइट? तो दस्ताने वर्सेस दस्ताने इज अ लीडिंग डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑन द पॉइंट ऑफ. द फर्स्ट पॉइंट इज ऑप्शन इज क्रुएल्टी, सेकेंड ऑप्शन इज डेजर्सन, एंड थर्ड एंड फोर्थ वन आर इनसैनिटी एंड अडल्ट्री. माय डियर फ्रेंड्स, द राइट ऑप्शन इज क्रुएल्टी, ए क्रुएल्टी. ये चारों क्वेश्चंस काफी मतलब आसान क्वेश्चंस, मतलब आसान, देखो यार आसान कुछ भी होता नहीं है. अगर 2+2 आपको नहीं आ रहा है तो डिफिकल्ट है, 2+2 आ रहा है तो इजी है. कोई भी चीज अगर आपको आ रहा है तो वो आसान है, और अगर वो आपको नहीं आ रहा है तो डिफिकल्ट है. तो मैं ये मान करके चलता हूं कि अगर लॉ में कोई भी टॉपिक हो, कितना भी कॉम्प्लेक्स हो, कितना भी उसमें लीगल इशूज इन्वॉल्व हो, लेकिन अगर आप उसको बड़े ही लाइव एग्जाम्पल के साथ, इलस्ट्रेशन के साथ, आप इजी लैंग्वेज में समझते हो, सिनॉप्सिस के साथ समझते हो, तो आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी.
कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर कहीं भी कुछ दिक्कत लगे तो मैं हूं ना, आप हमें मैसेज भेजिए, कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए, हमारे नंबर पे कॉल करिए, विल मेक ऑल दोज कॉम्प्लेक्स लीगल इश्यूज अ वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट, राइट गाइस? सो स्टे ट्यून्ड ऑन इंडियाज बिगेस्ट लॉ लर्निंग प्लेटफॉर्म चाणक्या जुडिशियल अकेडमी एंड चाणक्या क्लैट क्लासेस। फॉलो आवर यूट्यूब चैनल एंड सब्सक्राइब इट एंड प्रेस द बेल आइकन ऑल्सो सो दैट यू कीप गेटिंग द रेगुलर नोटिफिकेशंस। थैंक यू एवरीवन। जय हिंद।